गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम करेंगे लुक एंड सर्कल। डेट डालेंगे 17/6/21। हेडिंग लिखेंगे लुक एंड सर्कल। हमें सर्कल लगाना है पिक्चर्स को देखकर, ठीक है। सबसे पहले है 10 की स्पेलिंग ढूंढेंगे। TEN 10। उसके बाद है कौन सी पिक्चर है ये? एग, KEG कैग, EGG एग। आगे है बेल, TELL टेल, WELL वेल, BELL बेल। फिर आगे है नेट, NET नेट। लेग, BEG बैग, LEG लेग। ये क्या है? रेड, RED रेड। रेड की स्पेलिंग क्या है? RED रेड। उसके बाद है डेन, PEN पेन, DEN डेन। जो पिक्चर्स बनी हुई हैं उनकी स्पेलिंग आप ढूंढोगे 3 स्पेलिंग्स में से और उस पर सही पे सर्कल डालोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सर्कल द ऑड वन आउट। इसमें 3 आपको वर्ड से रखे हैं, इनमें से एक पर सर्कल डालना है। जैसे देखो NE, यहाँ पर क्या करना है? 2 वर्ड्स एक ही साउंड के हैं और एक अलग साउंड का है, ये ढूंढना है बस। NEW न्यू, DEN डेन, FEW फ्यू। अब देखो EW और EW ये दोनों एक ही साउंड है। DEN यहाँ पे क्या है? EN है, तो यहाँ पे हम सर्कल डाल देंगे, ठीक है। PET पैट, NET नेट, ये दोनों सेम साउंड के हैं। PEG पैक, ये क्या है? अलग साउंड का है। फिर है FED फेड, FEB फैब, WEB वेब। फैब और वेब सेम साउंड है। FED फेड अलग है, तो यहाँ पर हम सर्कल डालेंगे। फिर है GET गेट, LET लेट, RED रेड। गेट और लेट सेम साउंड है। RED रेड क्या है? डिफरेंट साउंड है। TEN टेन, WET वेट, HEN हैन। टेन और हैन सेम है। वेट क्या है? डिफरेंट साउंड है, यहाँ पर हम सर्कल डालेंगे। KEG कैग, PEG पैक। कैग और पैक सेम है, यहाँ पर क्या आएगा? BELL बेल। बेल पर हम सर्कल डाल देंगे। DEN डैन, DEW ड्यू, FEW फ्यू। यहाँ पे देखो ड्यू और फ्यू सेम साउंड के हैं। DEN डैन डिफरेंट है, तो यहाँ पे हम सर्कल डालेंगे। ओके।